गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास थ्री, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड हेल्दी। वेलकम बैक टू योर ईवीएस क्लास स्टूडेंट। टुडे डेट इज 16 जनवरी 2021 एंड आई एम टीचिंग यू चैप्टर नंबर 12 एंड नेम ऑफ द चैप्टर इज locating places। So now see student, let do little recapitulation what we have done in our previous video। So student, in the previous video I explained you what is the difference between map and sketch। Sketch is a rough drawing of any place, it does not show exact measurement, but when we are talking about the map, map show exact measurement and the features of map are, it show exact measurement, it tell you how much distance you have to cover, and another important thing is that it helps to locate the different places, because in map directions are given in the map, the topmost direction of the map is north, bottom direction which is given on the map is south, and right hand side the direction is east, and the left hand side the direction is west। So map tells you the exact measurement, and at the same time it tells you the exact location of any place। So student, when I am explaining you map, then I tell you that map is divided into three parts। When we study map, then map is divided into three parts। Physical map, physical map, then political map, physical map, political map and thematic map। Thematic map, okay। So political map, physical map and thematic map। See, when you observe the surface of the earth, is the surface of the earth is the same? So answer is no। If we see the surface of the earth, then we observe mountains, in some regions we find, region means area होता है,
ठीक है, रीजन मीन्स एरिया. इन सम रीजन वी फाइंड माउंटेन्स, इन सम रीजन वी सी हिल्स, इन सम रीजन आर प्लेन, सम रीजन्स आर डेजर्ट, सम रीजन आर प्लेट्यूज एंड वाटर बॉडीज लाइक रिवर, लेक, सी एंड ओशन. सो व्हाट आर दीज? दीज आर द वाटर बॉडीज. व्हाट आर दीज? दीज आर द वाटर बॉडीज ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ. दीज आर द वाटर बॉडीज ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ. सो स्टूडेंट, फिजिकल मैप टेल यू अबाउट what type of a region is present in different part of the country. region means area. to agar hum apne country ko consider karte hain to some part of the country are covered with the mountain. in some part we found hills. in some part we see the land is plain or you can say flat. or some part of the or some region of the country are covered with the desert. Like in Rajasthan, and some of part of the country we find plateaus, okay, and some part we see water bodies like river, lakes, sea and oceans. Now this is known as physical division of our country. फिजिकल डिवीजन वर्ड क्यों यूज किया? क्योंकि सब तरह सब जगह लैंड क्या है बेटा, अलग अलग है. कहीं माउंटेन्स है, कहीं हिल्स है, कहीं वाटर बॉडीज है, कहीं प्लेन्स है लैंड, कहीं पे डेजर्ट है, तो कहीं पे प्लेट्यूज है. तो ये जो दीज आर नोन एज फिजिकल डिवीजन ऑफ आवर कंट्री. तो वन स्टडी ऑफ द मैप दैट वी से फिजिकल मैप. What type of a region or what type of a area is present in different part of the country? This is shown with the help of a physical map. This is shown with the help of a physical map. When we are talking about the political map, so student, we know that our country is divided into 28 states and 8 union territories. See, this is the political map which is given in your book. This is a political map. See all the state, and jahan pe ye dot laga hai na beta, black dot, it stands for the capital of that state. It stands for the capital of that state. So political maps tell you about the different state of our country, states and union territories of our country, and it also help you to understand which state has a boundary with which other state. ठीक है, physical map आपको, अरे sorry, political map से आपको states और union territories का तो पता चलता चलता है, एंड एट द सेम टाइम यू आर एबल टू अंडरस्टैंड कि किस स्टेट की बाउंड्री किस अदर स्टेट से है. दिस ऑल नॉलेज यू गेट विद द हेल्प ऑफ द पॉलिटिकल मैप. एंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द थीमेटिक मैप, तो थीमेटिक मैप ऑलरेडी मैंने बताया ही आपको, थीम बेस होता है, कोई एक पर्टिकुलर थीम होता है जिसकी डिटेल नॉलेज होती है. जैसे हम कह दें रेलवेज ऑफ इंडिया, तो पूरे इंडिया में जहां भी रेलवेज हैं पूरा डिटेल नॉलेज तुम्हें मिल जाएगा. एज ए नेम इसका नाम ही है थीमेटिक, मींस थीम बेस्ड मैप, मतलब पूरे रेलवेज का मिल गया. फॉरेस्ट ऑफ इंडिया, तो इंडिया पूरी कंट्री में जहां भी इंडिया में जहां जहां फॉरेस्ट हैं सबकी आपको डिटेल नॉलेज मिल जाएगी. जैसे हो गया पॉपुलेशन ऑफ इंडिया, तो इंडिया की डिफरेंट स्टेट्स में लोगों की क्या पॉपुलेशन है, द फुल कंप्लीट नॉलेज यू विल गेट इन द
पॉपुलेशन मैप ऑफ इंडिया। ठीक है, व्हाट आर द क्रॉप्स ग्रोन इन डिफरेंट पार्ट ऑफ आवर कंट्री, तो पूरे कंट्री में कहाँ कौन सी क्रॉप होती है, होल डिटेल यू विल गेट इन दिस मैप, क्योंकि इस मैप का नेम ही शो करता है कि थीमेटिक मैप है, मींस थीम बेस्ड है, जो भी थीम होगी उससे रिलेटेड पूरी डिटेल नॉलेज आपको थीमेटिक मैप में मिल जाती है, इसीलिए इसको थीम बेस्ड मैप बोलते हैं, दैट इज योर थीमेटिक मैप। अब नाउ ओपन पेज नंबर 64, सी सिंबल्स एंड कलर। देखो मैप में डिफरेंट सिंबल्स और कलर यूज होते हैं, फॉर एग्जांपल ब्लू कलर स्टैंड फॉर द वाटर बॉडीज, ब्लू कलर किसके लिए यूज होता है बेटा, वाटर बॉडीज के लिए यूज होता है, ठीक है। ग्रीन कलर इज यूज फॉर द फॉरेस्ट एंड ब्राउन कलर इज यूज फॉर द माउंटेन्स, ग्रीन कलर फॉरेस्ट के लिए यूज होता है, ब्राउन कलर इज यूज फॉर द माउंटेन्स, ठीक है। अब हो गया, नेक्स्ट है इसमें टॉपिक दिया लैंडमार्क, ठीक है। तो ऑन आवर वे वी सी बिग बिल्डिंग्स और अदर पॉपुलर प्लेसेस डेट आर कॉल्ड लैंडमार्क, लैंडमार्क वो प्लेसेस होती हैं जो कि बहुत ही पॉपुलर होती हैं, मैक्सिमम लोग इन्हें जानते हैं, जैसे आप भी जहां रहते होगे तो आपके भी नेबरहुड में घर के अगल बगल कोई ऐसी बिल्डिंग या कुछ ऐसा लैंडमार्क होगा जिससे, और ये लैंडमार्क हमें क्या है किसी भी प्लेस को खोजने में क्या करते हैं, हमारी हेल्प करते हैं, इज इट क्लियर। सो दीज लैंडमार्क्स आर वेरी हेल्पफुल, ठीक है। आपके नेबरहुड का स्कूल भी हो सकता है, कोई मार्केट भी हो सकती है, कोई बिग हॉस्पिटल भी हो सकता है, इज इट क्लियर। सो दीज आर द लैंडमार्क्स, ये सब क्या है लैंडमार्क्स, दे हेल्प यू टू फाइंड टू लोकेट द प्लेस, किसी प्लेस को खोजने में आपकी ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, जिन्हें हम लोग लैंडमार्क बोलते हैं। जैसे अब आप ही फर्स्ट टाइम आर्मी स्कूल आते हो तो आपसे कोई बताएगा दुर्गा मंदिर है, वहीं उसी के बगल में आर्मी पब्लिक स्कूल है, वहाँ आप किसी से भी पूछोगे, आप सीधे 39 GTC में ये पूछना दुर्गा मंदिर कहाँ, अगर आप दुर्गा मंदिर पे पहुँच गए तो वहाँ आप किसी से भी पूछोगे आर्मी पब्लिक स्कूल कहाँ है, बिल्कुल उसके बगल क्लोज है, तो आपको कोई भी बता देगा। तो इस तरह क्या हुआ, दुर्गा मंदिर क्या हुआ, हमारे स्कूल के लिए एक इम्पॉर्टेंट लैंडमार्क हो गया, इज इट क्लियर। सो दीज लैंडमार्क आर वेरी हेल्पफुल टू अस टू लोकेट द डिफरेंट प्लेसेस को लोकेट करने में, ये हमारी बहुत क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है। दिस इज मीन्स बाई ए लैंडमार्क। उसके बाद नाउ नेक्स्ट थिंग विच इज गिवन इन द बुक, दैट इज अ डायरेक्शन। नेक्स्ट इज द डायरेक्शन, ठीक है। सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द डायरेक्शन स्टूडेंट, देयर आर फोर मेन डायरेक्शन, दैट इज नॉर्थ साउथ ईस्ट एंड वेस्ट, दीज आर द फोर मेन डायरेक्शंस, ठीक है। सो डायरेक्शंस हेल्प यू और डायरेक्शन टेल यू दैट दैट प्लेस इज इन, इट आल्सो डायरेक्शन आल्सो हेल्प यू टू फाइंड द एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ द प्लेस, कोई प्लेस नॉर्थ में कि साउथ में ईस्ट में वेस्ट में, तो डायरेक्शन आल्सो हेल्प यू टू लोकेट द राइट प्लेस, ओके। एंड सी इन द पिक्चर आल्सो इट इज गिवन, सी द पिक्चर, दिस पिक्चर इज गिवन इन द पिक्चर, ऑल ऑफ यू ऑब्जर्व दिस पिक्चर इन योर बुक इन वेरी गुड मैनर, एक्सप्लेनेशन इज गिवन हियर, सी
ओके सो इफ इन द एग्जामिनेशन इफ इट कम्स इन द एग्जामिनेशन हाउ मेनी डायरेक्शन वी हैव देन द आंसर इज 4 यू विल राइट नंबर ऑफ डायरेक्शंस आर 4 एंड इफ इट कम इन द एग्जामिनेशन व्हाट आर द नेम ऑफ द 4 डायरेक्शन देखो पहला क्वेश्चन क्या था सुन लो ध्यान से हाउ मेनी डायरेक्शंस तो देयर आर 4 डायरेक्शन एंड नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन टेल द नेम ऑफ द डायरेक्शन अब यहां बोल रहा है नेम बताओ डायरेक्शंस के तो नेम में आप बोलोगे नॉर्थ साउथ ईस्ट एंड वेस्ट दीज आर द नेम ऑफ द डायरेक्शन सो एज Now see in this picture see observe the picture the face of the child is towards the sun side so it is shown in the picture that sun rises and we know that sun always rises in the east And it says in the west. So now the child face is towards the observe this picture which is given in your book. Now the child face is towards the sun side. So this is the east direction because sun always rises in the east. And behind it, which is the direction? That is the west direction. Is it clear? Is it clear? Behind which is the direction? Behind direction is the west. And now you see the child stretch her hand. ठीक है उसने दोनों अपने right और left hand को stretch कर रखा है फैला रखा है ठीक है So जो left hand है उसका left की ओर जो direction होगी ठीक है दैट इज लेफ्ट की डायरेक्शन देखिए आप लोग लेफ्ट हैंड जो उसका जहां पे है इज इट क्लियर सो ऑब्जर्व द पिक्चर देखिए ये ईस्ट है दिस इज वेस्ट ओके एंड नॉर्थ अब नॉर्थ क्या है नॉर्थ टू आवर लेफ्ट एंड साउथ टू आवर राइट नॉर्थ डायरेक्शन किधर की ओर होगी लेफ्ट की ओर इज इट क्लियर एंड साउथ डायरेक्शन किधर होगी राइट की ओर होगी इज इट क्लियर सो बाई दिस सिंपल एक्टिविटी इन योर हाउस ऑल्सो वेरी सिंपली यू कैन आइडेंटिफाई द डायरेक्शन ठीक है सो दिस इज इफ वी स्टैंड फेसिंग द सन देन वी हैव ईस्ट इन फ्रंट एंड वेस्ट एट द बैक नॉर्थ कहाँ होगा to our left and south to our right left में north है और right में आपका क्या है south है so this is a simple activity by which you can identify the different directions okay now in did you know it is given early man used to observe the rays of the sun to find the direction ठीक है and even early man जो sun की rays से वो लोग time का भी बेटा पता लगाते थे ठीक है early man sun की rays से direction का भी पता लगाते थे क्योंकि देखो इस activity में दिखाया है ना morning के समय sun is rising this time तो सन ऑलवेज rises इन विच डायरेक्शन उस जब सन राइज करता है और हम उसकी ओर देख रहे हो तो वो डायरेक्शन ईस्ट होती है ठीक है और बिहाइंड क्या हो जाएगा वेस्ट हो जाएगा नॉर्थ आपका कहाँ जाएगा टू आवर लेफ्ट क्योंकि उस बच्चे ने ऐसे हैंड स्ट्रेस कर रखा है ठीक है तो नॉर्थ ये मेरा राइट हैंड है ये मेरा लेफ्ट हैंड है ठीक है तो जो लेफ्ट हैंड है नॉर्थ टू आवर लेफ्ट हो जाएगी और ये राइट हैंड है
तो राइट की तरफ कौन डायरेक्शन हो जाएगी, साउथ डायरेक्शन हो जाएगी। इज इट क्लियर? सो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन ऑफ द चैप्टर इज गिवन टू यू। नाउ सी द कीवर्ड सिंबल। व्हाट आर सिंबल्स? ए मार्क, साइन और पिक्चर दैट शो समथिंग। ठीक है, ए मार्क, साइन और पिक्चर्स दैट शो समथिंग ऑन द मैप। ठीक है, अब देखो, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये टू पैरेलल लाइंस। ठीक है बेटा, अगर ये दो पैरेलल लाइन है, अगर इन्हें आप क्रॉस करते हो बीच में ऐसे, इन दिस मैनर, सो दिस इज द सिंबल ऑफ रेलवे ट्रैक। दिस इज द सिंबल ऑफ करके लिख देते हैं, क्योंकि ए और सी बिल्कुल एक संग लिखा गया। ठीक है, रेलवे ट्रैक, दिस इज अ सिंबल ऑफ ए रेलवे ट्रैक। इसी तरह देर आर डिफरेंट सिंबल्स होते हैं। ठीक है, जैसे इंटरनेशनल बाउंड्री का भी सिंबल होता है, रेलवे ट्रैक्स का भी सिंबल होता है, रोडवेज का भी सिंबल्स होता है। ठीक है, तो ये सिंबल्स, by seeing these symbols on the map we are able to understand कि किस चीज की बात की गई है। अब ऐसा सिंबल कहीं भी आपको देखने को मिल जाए मैप में, तो आप समझ जाओगे कि इस एरिया में रेलवे ट्रैक है। ठीक है, यहाँ से गाड़ी जाती है। इज इट क्लियर? स्केच ऑलरेडी डिस्कस किया आप लोगों से मैंने। वट इज ए स्केच? ए रफ ड्रॉइंग ऑफ ए प्लेस। किसी भी प्लेस की जो रफ ड्रॉइंग हम लोग करते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? स्केच बोलते हैं, रफ ड्राइंग ऑफ ए प्लेस। व्हाट इज अ मैप? ए ड्राइंग ऑफ ए प्लेस विद द एग्जैक्ट मेजरमेंट। ठीक है, व्हाट इज अ मैप? ए ड्राइंग ऑफ ए प्लेस विद एग्जैक्ट मेजरमेंट। एग्जैक्ट मेजरमेंट मींस आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू दैट व्हेन वी ड्रॉ द मैप, तो मैप किस पे ड्रॉ करते हैं बेटा? हम लोग स्केल पे ड्रॉ करते हैं। 1 centimeter इक्वल टू या तो 10 किलोमीटर मान लेंगे, या 50 मान लेंगे, या 100 किलोमीटर मान लेंगे। पूरे वर्ल्ड का मैप बना रहे हैं तो सकता हम ये भी मान लें कि 1 centimeter इक्वल टू 1000 किलोमीटर। तो क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको बताया है, जो मैप में स्केल्स जो हम लेते हैं, ऑल द मैप्स आर ड्रॉन ऑन स्केल, और मैप में जो स्केल हम लेते हैं इट इज नॉट फिक्स्ड। ओके, इन एवरी मैप वी कैन टेक अ न्यू स्केल। ठीक है, ऐसा कोई फिक्स्ड नहीं होता है। अ मैप, ये हो गया प्लान। ए मैप दैट शो अ स्मॉलर एरिया लाइक अ रूम और हाउस। ऐसा मैप जो छोटे एरिया को दिखाता है, या तो रूम का हो या तो हाउस का हो। ठीक है, आफ्टर दैट फ्यू थिंग्स टू रिमेंबर इज गिवन इन द बुक। लेट डिस्कस दिस आल्सो। द एरिया सराउंडिंग आवर हाउस इज नोन एज आवर नेबरहुड। जहाँ पे हमारा घर होता है ना बेटा, घर के अगल बगल जो भी हमारी सराउंडिंग्स है वो क्या है, उसी को हम लोग, वो कौन सी प्लेसेस होती हैं, वो नेबरहुड प्लेसेस बोलते हैं उनको। अगर आप एक स्टेप भी अपने घर से बाहर निकल रहे हो तो इसका मतलब आप कहाँ आ गए, अपनी नेबरहुड प्लेसेस में आ गए। ठीक है, और ये नेबरहुड प्लेसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। ए फ्रेंडली नेबरहुड, इससे पहले वाले चैप्टर में भी मैंने आप लोग को रिवाइज कराया था कि दीज नेबरहुड, वाई वी से अ फ्रेंडली नेबरहुड, बिकॉज दीज नेबरहुड सर्विसेज हैज मेक आवर लाइफ वेरी इजियर एंड कंफर्टेबल। इन नेबरहुड सर्विसेज ने हमारी लाइफ को बहुत इजियर भी बना दिया है और कंफर्टेबल भी बना दिया है। ठीक है, स्केच इज द रफ ड्राइंग ऑफ प्लेस, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। ए मैप इज द ड्राइंग ऑफ ए प्लेस ऑन ए फ्लैट सरफेस सच एज पेपर। ठीक है, मैप बनाते कहाँ हैं, तो फ्लैट सरफेस पे बनाते हैं, और पेपर क्या होता है, फ्लैट होता है। इज इट क्लियर? सो एग्जांपल इज पेपर। वी यूज सिंबल्स एंड कलर्स टू शो डिफरेंट फीचर्स ऑन ए मैप। मैप में सिंबल्स भी यूज होते हैं, कलर्स भी यूज होते हैं। जैसे अभी जस्ट मैंने बताया था, जैसे ब्लू कलर, इफ यू सी दिस कलर ऑन द मैप, तो इस कलर को देख के आप समझ जाओगे कि यहाँ पे
वाटर बॉडीज हैं, सी है, ओशन है, रिवर्स है, ये सब चीज़ों की बात की जा रही है। ठीक है, अगर ग्रीन कलर मैप में आप देखते हो तो आप उसको देख के समझ जाओगे कि ये इस एरियाज में जरूर क्या होंगे, फॉरेस्ट होंगे। ठीक है, अगर आपको ब्राउन कलर कहीं मैप के पोर्शन में देखने को मिलता है तो आप इसको देख के ये ऑब्जर्व कर लोगे कि इट मीन्स डैट, इसका मतलब ये है कि इस एरिया में क्या है, माउंटेन्स हैं। इस एरिया में बेटा क्या है, माउंटेन्स हैं। अगर आपको कौन कलर देखने को मिल जाए, ब्राउन कलर। ठीक है, सो द फोर मेन डायरेक्शन, ये ऑलरेडी अभी जस्ट आप लोग को मैंने बताया कि हाउ मेनी डायरेक्शन वी हैव ऑन द मैप, दैट इज फोर मेन डायरेक्शन। ठीक है, एंड देयर नेम आर नॉर्थ, साउथ, वेस्ट एंड ईस्ट। अगर मैप में आप ऑब्जर्व करोगे डायरेक्शन को, एक तो डायरेक्शन मैंने आप लोगों को बताया कि हाउ वी नो द डायरेक्शन, ये एक एक्टिविटी करके इसमें आपके बुक में बताया है ये, कि जिधर की ओर सनराइज करता है उधर ईस्ट हो गई तो बिहाइंड वेस्ट हो गया, लेफ्ट में नॉर्थ हो गया लेफ्ट हैंड की तरफ, तो राइट हैंड में जिस हैंड की डायरेक्शन राइट की तरफ होगी उधर साउथ हो गया। ठीक है, ये तो एक एक्टिविटी की तरह हो गया, लेकिन अगर आप मैप में ऑब्जर्व करते हो द सेम थिंग, इफ़ यू ऑब्जर्व इंडिया मैप, अगर मैप में ऑब्जर्व करते हो बेटा, तो मैप की जो सबसे टॉप डायरेक्शन होती है, जो टॉप पे दी रहती है, वो क्या होती है, आपकी नॉर्थ होती है। ठीक है, और जो बॉटम पे होगी, ठीक है, टॉप पे, टॉप मतलब यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल इफ दिस इज अ मैप, अगर ये मैप है तो जो टॉप पे डायरेक्शन होगी वो हमेशा क्या होती है, नॉर्थ होती है। आई एम राइटिंग विद ओनली कैपिटल एन, एन स्टैंड्स फॉर नॉर्थ। ठीक है, आई एम नॉट राइटिंग द फुल स्पेलिंग, शॉर्टकट में लिख रहे हैं। ठीक है, कैपिटल एन स्टैंड फॉर नॉर्थ, और ये टॉप है तो पेज का बॉटम क्या होता है, इसी को बॉटम बोलते हैं ना, तो ये हो जाएगा साउथ, ये क्या हो गया साउथ, और हमारे दो हैंड है। ठीक है, राइट हैंड, राइट हैंड की तरफ जो डायरेक्शन होगी ये राइट हैंड की तरफ है, राइट, राइट हैंड, तो राइट हैंड की तरफ जो डायरेक्शन हुई वो ईस्ट हुई। ठीक है, अब ये डब्ल्यू वेस्ट, वेस्ट किधर है, लेफ्ट हैंड की ओर है, ये किधर है, लेफ्ट हैंड, ये किधर है, लेफ्ट हैंड। सो ये नॉर्थ हो गई आपकी टॉप पे, टॉप पे नॉर्थ हो गई, टॉप में नॉर्थ हो गई, और ये बॉटम हुआ, बॉटम में साउथ डायरेक्शन है, और ये राइट हैंड की तरफ ईस्ट और लेफ्ट हैंड की तरफ वेस्ट। सो बेटा इन दिस मैनर वी सी द डायरेक्शन इन द मैप। ठीक है, मैप में डायरेक्शन को ऐसे ही ऑब्जर्व करते हैं। ठीक है, टॉप में नॉर्थ, बॉटम में साउथ, राइट हैंड की तरफ जो डायरेक्शन होगी ईस्ट, और लेफ्ट हैंड की जो तरफ डायरेक्शन होगी वो आपकी क्या होगी बेटा, वेस्ट होगी। ठीक है, तो फोर मेन डायरेक्शन भी हमने डिस्कस कर ली। अब देखो बेटा आपको इसमें क्या करना है, एक आप लोग पॉलिटिकल मैप लीजिएगा, इस मैप को पॉलिटिकल मैप बोलते हैं, जिसमें स्टेट्स ऑफ कैपिटल सब दिए होते हैं। इज इट क्लियर, ऑब्जर्व दिस मैप, दिस मैप इज ए पॉलिटिकल। मैंने अभी बताया था ना डिफरेंस आप लोग को कि थ्री टाइप्स ऑफ ए मैप होते हैं, फिजिकल, पॉलिटिकल एंड थेमेटिक मैप। तो ये दो मैप है जिसमें स्टेट्स और कैपिटल्स दिया है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, पॉलिटिकल मैप बोलेंगे। ठीक है, सो डू वन थिंग, बाई वन मैप, वन और टू मैप, दैट इज पॉलिटिकल मैप ऑफ आवर कंट्री। और हमारे कंट्री में कितनी स्टेट्स हैं, 28 स्टेट्स हैं। ठीक है, तो आप इन स्टेट्स को पॉलिटिकल मैप में मार्क करोगे। पॉलिटिकल मैप जो आप मार्केट में लेने जाओगे, फिजिकल मैप मत ले लेना, पॉलिटिकल मैप में सारा इसी तरह होगा, कलर्ड नहीं होगा, ब्लैक एंड वाइट में होगा, सारे जितनी भी स्टेट हैं सबकी बाउंड्रीज बिल्कुल ऐसा ही होगा, ये कलर्ड है वो कलर्ड नहीं होगा। ठीक है, सो विद द हेल्प ऑफ दिस मैप, इस बुक को आप सामने रखना। ठीक है, और इस बुक को देख देख के आप प्रैक्टिस करना, क्या करोगे, सारे
स्टेट के नाम लिखोगे और उनके कैपिटल, ठीक है। और ये एक्टिविटी आप अपने घर में 4-5 टाइम्स करना, जिससे आपको, क्योंकि ये चीज़ें जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आएगा कि हमारी कंट्री में कौन एरिया, कौन रीजन किस पार्ट में है, नॉर्थ में है, ईस्ट में है, कि वेस्ट में है, कि साउथ में है। इज इट क्लियर? सो डू दिस एक्टिविटी इन योर होम। थैंक यू स्टूडेंट।